अरे ऑपरेशन थिएटर में पेड़ कहाँ से आ गया भाई? फटफटी का आवाज आ रहा है, कौवा काव काव कर रहा है, क्या हो क्या रहा है यार? सड़क है? साला चोट लगा था सर में, टांका लगा दिया पेट में। इस साला पेट का सर से क्या कनेक्शन है कुछ? अरे सुनिए भाई साहब, सुनिए तो। मैं देखिए तो ये क्या है? क्या है? मेरे हिसाब से तो ये कमर होनी चाहिए। अरे कमर तो हमारे हिसाब से भी है। निकलो तुम। कमाल है यार, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं हम। बहुत दर्द हो रहा है भाई, एक क्वार्टर मिल जाता तो। साला किडनी निकाल लिया है बे।